आप कहाँ से? मैं बिहार सिवान जिला से हूँ। बिहार सिवान जिला से थे? हाँ। सिवान जिला से। जब हमारे पास आए थे आप, हाँ। तो आपको कितनी प्रॉब्लम थी? बहुत प्रॉब्लम है, कमर में दर्द मुझे था, देख के बताएं। ये पाँव में सब दर्द था हमारा। अच्छा अच्छा अच्छा, ये सब दर्द था तुम्हारा? हाँ। तुमने यहाँ रुक के ट्रीटमेंट लिया है? हाँ। और लेने के बाद में और आप काफ़ी परेशान थे। अब ये बताइए, गर्दन में दर्द है? नहीं, गर्दन हाँ, में। उधर थोड़ा सा देखो, गर्दन नवा मत। अब हाँ। ये शोल्डर में दर्द है? नहीं। कमर में दर्द है? नहीं। घुटनों में है? नहीं। और नीचे मतलब यहाँ पे थोड़ा सा दर्द रहता है? हाँ, तुम बस बता दें। अभी हल्का सा दर्द है यहाँ हाँ, पे। ये हल्का सा दर्द है, तो मैंने बता दिया, अदरक का पेस्ट बांध लेना। हाँ, ओके। तो ये चला जाएगा, और मैं एक पट्टी बनवाऊंगा तो भी चला जाएगा। मैं चलने में स्टेम नहीं आ रहा तुम्हारे। ठीक है। हाँ, और बैग में कमर में भी दर्द नहीं है। हाँ। जरा उछल के कूद के और दिखाना। हाँ। अभी अच्छा है डॉक्टर साहब। चलो बैठ के दिखाओ, बैठ के लगाओ। आराम है। आओ। अच्छा, ये बताइए, डायरेक्ट ट्रेन है ना अलीगढ़ की? हाँ, अलीगढ़ के डायरेक्ट। इन्हें पहले बताओ, जो भी आना चाह रहा है, जैसे तुम्हारे बिहार से कोई आना चाह रहा है, तो ट्रेन तो अलीगढ़ डायरेक्ट है? हाँ, वैशाली एकदम डायरेक्ट है। डायरेक्ट बता देना मुझे, तुम्हारे वहीं से बिहार वाले को बताया डायरेक्ट ट्रेन है। और आप कहाँ से? मुजफ्फरनगर से। ये मुजफ्फरनगर से। आप कहाँ से? श्रीनगर से? जबलपुर से आए हैं, एमपी से। आप एमपी से आए? एमपी से। ये एमपी से हैं। तुम्हारे भी बैक पेन और कहने में मेरे पैर घुटनों में दर्द, और ये सर्वाइकल। तुम्हारे भी सर्वाइकल है जी। और एक पैर में भी दर्द है, दोनों में शायद? दोनों में। हाँ, ये इसमें है बस। हाँ, इसमें भी इन्हें साइड का है, और इन्हें कहने में कमर में दर्द है। इनकी भी वीडियो बना के इसे भी व्हाट्सएप पे डालेंगे हम। और हमारी वीडियो देखना। आप खुश हैं? खुश है। तो आप क्या रिक्वेस्ट करेंगे और लोगों से? हम बोलेंगे आप सबको आए, इधर इलाज कराएं अपना। डॉक्टर साहब अच्छा है, बहुत अच्छा है डॉक्टर साहब। अच्छा, ऐसा तो नहीं है हम कोई गुस्सा करते हो? नहीं, ऐसा तो नहीं है कोई झूठा वूठा इलाज नहीं, करते हो? नहीं, नहीं। कोई धोखे वाले, कोई झूठ वूठ तो नहीं बुलवाते? नहीं, झूठ नहीं बुलवाते। हाँ, अच्छा इलाज है? हाँ, अच्छा है। और इसमें कोई ऑपरेशन की जरूरत तो नहीं है? नहीं। अगर कोई L45S1 की मतलब ऑपरेशन करानी सोच रहे हैं, या बैक पेन में कहीं भी ऑपरेशन करानी सोच रहे हैं, सर्वाइकल का ऑपरेशन कराना सोच रहे हैं, या शोल्डर का सोच रहे हैं, या आप नी का सोच रहे हैं, बिल्कुल ऑपरेशन ना कराएं। हमारे पास विदाउट ऑपरेशन के और ये इलाज है, और ये दुनिया का सबसे अच्छा इलाज है। और इसमें सारी दवाएं, अंग्रेजी दवा कोई खा रहा, कोई सी भी दवा खा रहे, सारी दवाएं हटवा देते हैं, और पेशेंट खुश रहते हैं, और वो भी रहते हैं। अगर इनके बीच में भी अगर कभी भी तकलीफ आ जाती है या कोई दिक्कत आती है, तो हम इनका ट्रीटमेंट देंगे, फिर हम इनसे कोई पेमेंट नहीं लेंगे। ठीक है जी? ओके। आप खुश रहें और ऐसे हंसते रहें, और अपना जो भी काम धंधा है वो दोबारा से करते रहें। उठने बैठने नबने की कोई मन्नत नहीं करी मैंने? नहीं, उठने बैठने वगैरह की मन्नत तो नहीं करी? नवे ना डॉक्टर ने सब कुछ मना कर रखा था? नहीं। कहीं तुम्हें ऑपरेशन बोल रखा था? हाँ, ऑपरेशन बोला था। अब नव्या एकदम सही है। बाद में ऐसा कर देना। अब डॉक्टरों ने ऑपरेशन बोल रखा था? हाँ, बोला था। तो मतलब अब ऑपरेशन की जरूरत नहीं है? नहीं, अब बिल्कुल फिट है? हाँ, फिट तो है। आप क्या मैसेज देंगे? बोलेंगे ये आप डॉक्टर साहब आए, इलाज कराएं, इधर अच्छा है। हमको बहुत आराम मिला है एकदम। अभी मैं ठीक हो गया हूँ। जी जी। बस। तो आप बिल्कुल खुश रहें। हाँ, और बढ़िया रहें। ठीक है? खुश हूँ। खुश रहें। ठीक है।